वेलकम टू पीपूर्ति यूट्यूब चैनल रे आपण समस्त को स्वागतम। पुणी थे आपण भाई नहीं आइए आपण वीडियो तो बर्तमान आप देखिपे एमती लोकेशन को पलि आसी सेपटे बुले देखेदे तो सेपटे आमर बिल्डिंग अच्छी आउपटे मुझे सुपर बाइक नहीं आई आपको बढ़िया बढ़िया लोकेशन आ बढ़िया बढ़िया जगह आपको बुलाइबा चाहिए। तो आज यही गाड़ी में आम जा जहाँकि जुमुका आउ ड्रास डैम बुलिकी आसी आम गोटे वीडियो रे आपण समस्त को बहुत मजा मस्ती कराइबा। आज बहुत अलग प्रकार हबार अच्छी तो निश्चित भाव में वीडियो रे एंड पर्यंत रहा चाहिए। तो आज चलतु स्टार्ट करिया वीडियो आगू जावा। धन्यवाद गला। छोटिया केनाल अच्छी केनाल बाट देकी जीव से पटे आम वीडियो जो बनाऊली से पटे बनईली सेपटे पछपट आम आसलु भाई मैंने जाटा देखो ये जो प्रथम वीडियो बनईली एपटे बिल सब पड़िया पड़ी किंतु ये खरा मासर चाष होता ये वीडियो बन अपलोड करदेली। यहाँ हूँ मोर लाइफ फास्ट ब्लॉग यही बिल मझे मुझे बनईली। अभी मजा आएगा ना भिड़ो बेली से नागिन निकाली मुन्ना पे डोला लगला बेली से नागिन निकाली मुन्ना रोम रोम भाइयों एमती किसी आमर एंट्रांस गेट है ये आप देखिपे यहाँ आपड़ आसवे एमती एंट्रांस गेट बाटे पशिए। अपन फायर रे भाई फायर ऐसा मारता है डायलॉग जो सुनते ही कान से खून निकलता है। इसका मतलब है फायर में फायर। तो बर्तमान आप समस्ते देखुं मु सुपर बाइक रे बर्तमान जाऊँगी एका आ मो भाई मैंने आगे जाऊँगी देखे आपको बुले एमती किसी अच्छी बढ़िया आगे लोकेशन अच्छी से पट को जीवा चलो। तो बर्तमान आर पट को जीवा से मुंड को भी जीवा सेपटे पानी केते फुल होती पानी बहुत गड़ुव तो सेठिकी जीवा मजा मस्ती करवा आपन को भी देखा। आर पटे कौन अच्छे भाई कहीदेली आम ऑडियंस मानक आर पटे अच्छे हमर गोटे ड्रास बंधटा पड़िबो एई ओडिया कि हाँ टिके बड पड़िबो सेटा। अच्छा पहाड़ सेपटे अच्छे को पहाड़ सेपटे हां हमर एई पहाड़ आर पटे तो बढ़िया कथा। तो आम तो यहीपट को आसिले एपटे आप देखे दूसरी से पटे पूरा मार्केट अच्छी जहाँकि ये स्मार्ट सिटी भुवनेश्वर राजधानी राजधानी पाखापाखि भुवनेश्वर एरिया पाखापाखि जब आप बुलिया को आसवे एमती बढ़िया बढ़िया जगह हमको निहाती भाव में मेसेज आ कमेंट करेंगे आ प्रॉपर लोकेशन आ प्रॉपर जगह आपन को कमेंट माध्यम रे आम लोकेशन देवु। तो आम आउ टे बढ़िया बढ़िया आम आउ टे आपण मानक बुलेबू देखो पिला माने केमती खेलुचंती पानी भितर पूरा डेऊचंती पूरा गाँ पिला गुड़ा ये बढ़िया सिस्टम आम भी छोट बड़े जिते बड़े थिलु एमती खेलुथिलु। मु जो रोडटा मुझे आपको देखो ये जो रोडटा मुझे चली ये रोड रे फास्ट जिते वीडियो स्टार्ट करी वीडियो बनवा स्टार्ट करी फास्ट यही ही स्टार्ट करी कारण मुझे पटे सेपटे गोटे आमर कौन कहते हैं बिल थिला से बिल साइड रे वीडियो स्टार्ट करी कहीं मत लाज लगुला एबी भी लाज लगुच एक्टिव एत भिड़ भितर ना तथापि मुझे वीडियो बनई दूसरी आपण तो देखी दिंतु लोकेशनटा एमती किसी बहुत बढ़िया जगहटा अच्छी पूरा चारिपट पूरा बढ़िया बहुत मात्रा रे देखी आप आसवे जी बहुत बढ़िया लगे खुश एमती जगह मतलब एमती लोकेशन को आसवे जिते थर आसिले भी आपको नुआ ही लगे ना कौन कह भाई जिते थर आसो से थर तुमको नुआ ही लगे। हाँ रियलिटी रे जे आसीबो ना बुला बुली करबो एमती टाइम पास हो कि रियलिटी आसीबो माइंड फ्रेश करबो हां मन दुख रे आसीदा ना काई कि माइंड अपसेट करके आसीदिले भी भल लागे। अच्छा हां कोन नै के होछु ए हां आइसक्रीम ना कोन कोन एटा कुल्फी सारा किछि जानिनु खाया पई नै आइछ जल्दी आण जल्दी कौन आनी तू भी जानिनु कुआडे आइछु दे दे जल्दी दे भाई को दियो
बड़ भाई क्या कहते बहुत अच्छा लगेगा। हाँ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଖାଇବି ହଁ। କଣ ନାଲିଆ ନାଲିଆ ଦୁଷ୍ଟି ଏଟା ପାନ ଗୁଆ ଗୁଣ୍ଡ ପଡିଛି। ହଉ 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 ମୁଁ ଖାଇ ଦଉଛି ହଁ ତାପରେ ଯିବା ଆଗକୁ ହଁ ଏନ୍ଜୟ କରିବା ହଁ ଆଉ କଣ ହବ? ଏନ୍ଜୟ କରିବା ପରେ ଆସିବା ଆଉ, ତାପରେ ଯିବା ଘରକୁ ଆଉ। ହଉ ଯିବା ଆଉ ପୁରା ମାଇଣ୍ଡ ଫ୍ରେଶ କରିବା ପାଇଁ ଆଉ ମାଇଣ୍ଡ ଯେତେ ବି ଜାମ୍ ଥିବ ଯାହା ବି ଥିବ ଆପଣ ଯଦି ଏଇ ଲୋକେସନକୁ ଆସିବେ ନିହାତି ଭାବରେ ଆପଣ ମାନେ ଏଇ ଲୋକେସନକୁ ଆସିବା ମାତ୍ରେ ସବୁ କିଛି ଭୁଲିଯିବେ କୋଉଠିକି ଆସିଛନ୍ତି ପୁରା ଜାନ୍ନାତ ନା କଣ କହୁଛ? ଜାଗାଟା ସେଇଆ ନା ଭଲ ଜାଗାଟା ଥଣ୍ଡା ବି ଲାଗୁଛି ନା ପାଣି ଏଠି ପାଖ ବନ୍ଦ ଭଲ ଲାଗୁଛି ମୁସିଆରେ ଆପି ପୁଣ୍ଡଲି ଜମରେ ତୋଡ଼ା ଲାଗୁଛି कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी, और कुछ लोग मनोरंजन भी करवाते हैं। ଟଙ୍କା ଅଲଗା ନା ପାଉ ପକେଇଦେଲା ଯିବୁ ଯଦି ତଳକୁ ଏମିତି ଚାଲି ଚାଲିକି ଗଲା ବେଳେ କେମିତି ଯିବି ଚଢିବୁ ଆଉ ସେଇଭଳିଆ ଆଉ ସେଇଭଳିଆ ଚଢିବୁ ନହେଲେ ସେଇ ବାଟେ ଯିବୁ ଆଉ ଡାଇରେକ୍ଟ ପାଣିରେ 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 ମଜା ଥାଏ ଦେଖୁନ ଏମିତି କିଛି ପାହାଡ଼ ଉପରକୁ ମନ୍ଦିରଟା ଅଛି ଯାହାକି ରାଧାକୃଷ୍ଣଙ୍କର ମନ୍ଦିର ଅଛି ପାହାଡ଼ ଉପରକୁ ମୁଁ ଯାଉଛି ଏମିତି ସିଡ଼ିଟା ଅଛି ଆଉ ଏପଟେ ଭାଇମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ପଛରେ ମୁଁ ଆଗରେ ଚାଲିଛି ଆଉ ଏଇଟା ପୁରା ପାହାଡ଼ ଉପରେ ହିଁ ମନ୍ଦିରଟା ଅଛି ଏଇଠି ବହୁତ ସାରା ସିନେମା ଏଠି ସୁଟିଂ ହେଇଥିଲା ତ ମୋ ପୁରୁଣା ଭିଡ଼ିଓରେ ଗୋଟେ ସିନେମାର କ୍ଲିପ୍ଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇଥିଲି ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ତ ଏମିତି କିଛି ଲୋକେସନଟା ଅଛି ଆଉ ଏପଟେ पूरा जंगल ही जंगल आउ बहुत सारा फिल्म आउ एल्बम यही जगह ही आगुरी जी सारा ओडिया इंडस्ट्री जी सारा फिल्म आसला प्राय फिल्म आउ प्राय एल्बम एठी ही शूटिंग होता तो मु कहले आपण माने काडे विश्वास करेंगे तो मो भाई मानक आपन को पचार की बुझी दवा तो आम छोट रू एटू बड़ होइछि तो सब किसी आम जाचु तो आपण मानक भी जनइबा को चाहिबू कि एठी केते सारा फिल्म आउ केते सारा एल्बम कौ फिल्म आउ किछि फिल्म रो ना गुडा मो भाई गुटे बुझे आउ भाई टे कहलो के ଏଠି ତ ବହୁତ ସାରା ଫିଲ୍ମ ସୁଟିଂ ହେଇଛି ହଁ ମୋର ଏତେ ମନେ ପଡୁନି କିନ୍ତୁ ନେଇଯାରେ ମେଘ ମତେ ହଁ ସୁନା ଚଢେଇ ମୁଁ ରୂପା ଚଢେଇ ତାପରେ ପ୍ରେମ ରୋଗୀ ତାପରେ ଏମିତି ଆହୁରି ବହୁତ ଆଲବମ ଫିଲ୍ମ ଏମିତି ସୁଟିଂ ହେଇଛି ହଁ ଆଉ ମୋର ମନେ ପଡୁନି ଆଉ ହଁ ହଁ ଠିକ୍ ଅଛି ଆଉ ତ ଏମିତି କିଛି ଆମର ଏରିଆ ଆଉ ଜାଗାଟା ଆଉ ମୁଁ କ'ଣ କହିବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ତ ମୋ ଭାଇ ତ ସବୁ କିଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣେଇଦେଲା ବହୁ ବେଶୀ କିଛି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି କହିବିନି ତ ଲୋକେସନରେ ଏନ୍ଜୟ କରନ୍ତୁ ଆଉ କିଛି ବାକ୍ୟ ନାହିଁ ମୋ ପାଖରେ ତ ଚାଲ ଗଲା ଓହୋ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଏମିତି କିଛି ଜାଗାଟା ଆମର ଅଛି ତ ସେପଟେ ଆମେ ବୁଲେଇକି ଦେଖେଇ ଦେଉଛି ସେଇ ମୁଣ୍ଡରୁ ଏ ମୁଣ୍ଡୁ पूरा भुवनेश्वर मार्केट पाखे ही अच्छी बहुत मार्केट रू बहुत पाखे अच्छी कारण यहाँ भुवनेश्वर सिटी एरिया रे ही एरिया पाखापाखि ही अच्छी ये हूँ झुमुका डैम तो मो पछपटे जो आप अपार्टमेंट बिल्डिंग सब देखुवे सब सी हूँ स्मार्ट सिटी जहाँकि आम राजधानी भुवनेश्वर आमती भुवनेश्वर पाखापाखि बहुत कम लोग देखी एमती बढ़िया बढ़िया लोकेशन मुझे कहवाक चाहिए आपण मानक जदि आप आसबे आम एरिया को जब बुलिया चाहिए तो निश्चिंत भाव में मत कमेंट लाइक करूँ आ जहाँ मध्यम मुझे प्रॉपर लोकेशन देवी आमती बढ़िया बढ़िया जगह आपन को बुलेबी आमे जो प्रथम आसिलु आप देखिथे से मुंडू से पटू यहीपटू आसिले आम प्रकृत में आम घर हूँ से पटे से गोटे टीण गोटे कंपनी गोटे देखा से पटे आम घर कारण आम से पटू जाइलु से आमर जनकर गाड़ी तेल नाला तो सेपट साइड रे आमर पेट्रोल पंप अच्छी तो से पटू आम पेट्रोल पंप रु तेल पकईकी पड़े आसलु जहाँकि आमर सेपट अच्छी कंटाबाड़ छक है
कंटाड़ छक टू गाँ भितर पशिकी आप भितरपुर को आसवे आउ एपटे आप देखिपे गोड़ीबारी आउ सेपटे अच्छे चंदक अभयारण्य आईटा पूरा एरियाटा हूँ यहाँ जंगलटा आप देखुं यहाँ प्रकृत में चंदका जंगल ही कहुए तो आप एमती आम लोकेशन को आसतु मजामस्ती करूँ आपन किसी कहबी आ कौन मु चाहूँगी आपण मैंने भी एमती एंजॉय करूँ तो बहुत बढ़िया देखूँ आपको जब मो भिडियोटा भल लगुव ताले निश्चिंत भाव में लाइक शेयर कमेंट करेंगे आ जहाँ माध्यम मुझे मोटिवेट हेबी आमती बढ़िया बढ़िया वीडियो आप समस्त को देवी तो ये कही मुझे भिडियो टी एंड कर धन्यवाद।